और ये जाति सिस्टम जिहड़ा है ये बहुत हद तक बच चुका और जो स्टेट दीयां सरकारां चाहे कांग्रेस होवे चाहे सेंटर की सरकार भाजपा होवे चाहे साडियां बच्चियां दे देश दे विच रेप हुंदे होण किते भी सानू इंसाफ की उम्मीद नहीं रही। ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਇਹ ਪੈਂਟਾ ਪਾਉਣ ਦੇ ਪੈਸੇ ਕਿੱਦਾਂ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਫੋਨ ਲੈਣ ਦੇ ਪੈਸੇ ਕਿੱਦਾਂ ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿੱਦਾਂ ਪੈਂਟਾ ਪਾਉਂਦੇ ਜਾਂ ਫੋਨ ਲੈਂਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੁੰਦੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨ ਵਾਲੇ। ਪੋਸਟ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੁਣ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਰਾਂਗੇ ਰਵੀ ਭਾਜੀ, ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਟੀਵੀ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਕਾਲਜ ਆ ਉਹ ਧੱਕਾਸ਼ਾਹੀ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੰਨੀ ਨਿਕੰਮੀ ਆ ਵੀ ਪੋਸਟ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਅੱਜ ਤੱਕ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ। ਸੋ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੇ ਐਸੀ ਸਮਾਜ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦਿਨ ਰਾਤ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਣਵਾਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸਿੱਕਾ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਤਿੱਖਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੂਗਾ। ਕੀ ਸਰਕਾਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੀ? ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਾਤੀ ਸਿਸਟਮ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਐਸੀ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ। ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਕੋਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਚਲ ਗਈ ਹੈਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਲਜ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਭਾਗੀਦਾਰੀਆਂ ਹਿੱਸਾਦਾਰੀਆਂ ਹੋਸਪਿਟਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਤਦ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸ਼ੋਸ਼ਣ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਸਾਇੰਸ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਰਵੀ ਗਿੱਲ। ਪੋਸਟ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਕਾਫੀ ਚਿਰਾਂ ਤੋਂ ਭਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਡੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ 11 ਵਜੇ ਡੀਸੀ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ। ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਮੀਟਿੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਕੌਣ ਕੌਣ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਪਹੁੰਚਿਆ ਸੀਗਾ, ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬਾਈਕਾਟ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਆਏ ਗਏ ਆ, ਕੌਣ ਕੌਣ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਕੀ ਡਿਸੀਜਨ ਹੋਇਆ, ਬਾਈਕਾਟ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਸਰ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਲਖਵੀਰ ਵਰਦੀ ਆ। ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਬੜੀ ਹੀ ਜੱਦੋਜਹਿਦ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਮੰਗਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਣੀਆਂ ਡੀ ਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਾਲਜਾਂ ਤੋਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੀਗੀਆਂ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਬੜਾ ਹੀ ਕੱਲ੍ਹ ਗਲਤ ਸਲੂਕ ਕੀਤਾ, ਤੋ ਸਾਨੂੰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ BMC ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੀਸਫੁੱਲੀ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੇ, ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ 11 ਵਜੇ ਮੀਟਿੰਗ ਰਖਾਈ ਜਾਊਗੀ। ਅੱਜ 11 ਵਜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਮੀਟਿੰਗ ਸੀਗੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੀ, ਅਤੇ ਪਰ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪੁਖਤਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਮੈਨੇਜਮੈਂਟਾਂ ਵੀ ਆਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਾਲਜਾਂ ਦੀਆਂ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟਾਂ ਵੀ ਆਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਅਤੇ ਸਟੂਡੈਂਟਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਮੂਹਰੇ ਪੱਖ ਰੱਖਿਆ। ਸਟੂਡੈਂਟਾਂ ਨੇ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਕਿਉਂ ਜ਼ਬਤ ਕਰਕੇ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਕਿਉਂ ਰੋਕ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟਾਂ ਨੇ ਮੂਹਰਿਓਂ ਕੋਈ ਵੀ ਮਤਲਬ ਆਪਣਾ ਪੁਖਤਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਦਾ ਭਰੋਸਾ ਦਵਾਇਆ। ਅਤੇ ਸਟੂਡੈਂਟਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ 45-45 ਹਜ਼ਾਰ, 50-50 ਹਜ਼ਾਰ ਫੀਸਾਂ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਬਲੈਂਕ ਚੈੱਕ ਲੈ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਬਲੈਂਕ ਚੈੱਕ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਅਥੋਰਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਸਕੂਲ ਕਾਲਜਾਂ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਬਲੈਂਕ ਚੈੱਕ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਰੱਖਣ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਤੁਸੀਂ DC ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਬਲੈਂਕ ਚੈੱਕ ਲੈ ਗਏ? DC ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਿਟੀ ਕਾਲਜ ਦੇ ਕੁਛ ਕੁ ਸਟੂਡੈਂਟਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਿਟੀ ਕਾਲਜ ਤੋਂ ਵੀਰ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਬਲੈਂਕ ਚੈੱਕ ਲੈ ਗਏ ਆ, ਜਦਕਿ ਮੇਰੇ ਖੁਦ ਵੀ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ KCL ਤੋਂ ਵੀ ਬਲੈਂਕ ਚੈੱਕ ਲੈ ਗਏ ਆ ਸਟੂਡੈਂਟਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ। ਪਰ ਇਹ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਲਜ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਅਥਾਰਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਲਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਹੀਂਗਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬਲੈਂਕ ਚੈੱਕ ਲਈਏ। ਇਹ ਦਰਅਸਲ ਸਟੂਡੈਂਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ, ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਗਰੀਬ ਵਰਗ ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਸ ਕਰ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ, ਕੌਣ ਕੌਣ ਮੌਜੂਦ ਸੀਗੇ, ਕਾਲਜ ਦੇ ਟੀਚਰਸ ਸਾਹਿਬਾਨ ਵੀ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਬਾਈਕਾਟ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਸਰ, ਘੱਟੋ ਘੱਟ 25-30 ਕਾਲਜਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਉੱਥੇ ਆਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਔਰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬਾਨ ਵੀ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਜੋ ਦੇਖਿਆ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ, ਇਹ DC ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਫਰੈਂਡਲੀ ਮੈਚ ਖੇਡਣ ਲਈ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਕਾਲਜਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਬੈਠੋ ਬਸ ਆਪਣੀ ਸੈਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਜੇ ਉੱਥੇ CP ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਬੈਠੇ ਆ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਵੀ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ, ਤਾਂ ਇਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੀ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਮੋਰੇ ਵੀ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਣ ਜਾਂ DC ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦਬਕਾ ਮਾਰ ਸਕਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧੱਕਾ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਖੁਦ
खड़े हो के दसते हैं, ठीक है ना। हो सकता कोई लीडर साहबान राजनीति करता हो, पर जो बच्चे खुद आ गए आ, बच्चे दसण दे कि साडे कोल ब्लैंक छे छे ब्लैंक चैक ले हुए आ, और एच एम बी कॉलेज की प्रिंसीपल आनू तो वो कॉलेज के अपना की बिहेव करती होगी, इतने आ गए उन्होंने जी बोलन की मीनिंग तमीज नहीं हैगी, बच्चों के नाल उन्होंने कपड़िया के उत्ते भी कमेंट करती हैगी कि ढे को जीना पाने पैसे है, ढे को मोबाइल लैन में है, इनू प्रिंसीपल को पता कि साढ़े जोड़े लोग आने बच्चों मोबाइल किदा लैके देंगे। मैं खुद देखिया मावं अपने गहने जड़ियाँ वो मथूट फाइनैंस के होर जगह गहने रख रख के जो बेच के अपने बच्चों मोबाइल लैके दे रहा कि साढ़े बच्चों का भविष्य जोड़ा चंगा आ जाए सवर जाए, पर ये लोग उन्हों का माहौल बना रहे हैं, साढ़े बच्चों के कपड़िया का भी यह मजाक उड़ा रहे हैं। तो दूजी गल भी यदा मैं कोई भी हल दिखता नज़र नहीं आता है, क्योंकि जोड़ा प्रशासन आना कॉलजा के हाथों की जोड़ा कटपुतली बन चुका है, ये पिछे सरकार का बहुत व्डा हथ आ, सरकार बहुत व्डे फंड जाते और करोड़ों रुपया के इन्हों के जोड़े आ कपले होंगे है। बहुत साड़िया संस्थावान साढ़े प्रधान सभान भी अंदर बैठे थे, उन्होंने मीनिंग जो कहें भी कोई कमेटी बनाओ इन्हों के जोड़े पढ़ते जाहिर करिए, एक एक स्टूडेंट के नाम के उत्ते कहते दादा से जोड़े एडमिशन की हुई है, यह पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का पैसा जाता कितने आ। उल्टा एच एम बी कॉलेज की प्रिंसीपल बच्चे के इल्जाम लाई है कि बच्चे जोड़े डिग्रिया लैके बाहर चले आते हैं और बच्चे बदतमीज है, ठीक है ना। उन्होंने खुद वो प्रिंसीपल होंदे हुए उन्होंने बोलन की अकल नहीं हैगी, बच्चों जाति सूचक शब्द भी कहती है, अज तक प्रशासन की जरूरत नहीं हुई भी उत्ते एस सी एस टी एक्ट का परचा दर्ज करता जा सके। तो और मैं कहना कि ये जिहड़ियां सरकारां आ और प्रशासन आ ये बच्चों का कोई पक्का हल करन वाले नहीं है, बच्चों ये इदा ही सड़कों के उत्ते रोलणगे, ये तो हुण बच्चों के पेरेंट्स नूं आप सोचना पैना आ कि असी आने वाले टाइम के विच जिहड़ियां किदां दीआं सरकारां चुणनियां हैगियां। ये जिहड़े एस सी एम एल ए बनाए हैगे आ इन्हां नूं बाबा साहब अंबेडकर ने, मैं तुहानूं दस्सदा ये भी रिजर्वेशन लैके आए हुए आ, ये भी किते ना किते रिजर्वेशन लैके बाबा साहब अंबेडकर ने इन्हां नूं हक दिता कि तुसीं अगे आओ विधानसभा च जाओ पार्लीमेंट विच जाओ और इन्हां बच्चों के भविष्य की अपने समाज की बेहतरी दे लई अगे जाके लड़ाई लड़ो, पर ये लोग तो अपने ही घर भरन ते लगे आ, ये लोग सब तो वड्डे गुनहगार आ, इन्हां बच्चों का जिहड़ा भविष्य आ ये लोग खा रहे ये फाहे ला रहे आ। जिवें तुहाडे वल्लों कहा गया कि एक एससी बच्चे के नाँ के उत्ते 10-10 जणिआं नूं एडमिशनां दित्तियां जांदियां, ये तो मैनेजमेंट की गलती है, ये विच स्टूडेंट का तो कोई कसूर ही नहीं है। नहीं नहीं स्टूडेंट का तो कोई कसूर नहीं, स्टूडेंट का तो किसी पासे भी कोई कसूर नहीं है, स्टूडेंट तो घरों बेचारा पढ़ लई जांदा, वह कहिंदा मैनूं अच्छी शिक्षा मिले और मैं अपने गरीब समाज नूं जिहड़ा आ उपर चुक सकां, मैं अगे जाके मैनूं कोई अच्छी नौकरी मिल जाऊगी, अच्छी जे मैनूं डिग्री मिल जाऊगी तो मैं किसी अच्छी पोस्ट ते काम करूँगा, मैं अपने माँ बाप का सहारा बन सकां। और ये जिहड़े लोग आ ये तुहानूं मैं सही गल दसदा, ये जिहड़ा सही गल आ ये जाति तौर दे उत्ते जिहड़ा आ इन्हां दा शोषण हो रहा हैगा आ, जाति तौर दे उत्ते सरकारां जिहड़े आ ओह मनुस्मृति नूं लागू करनियां चाहुंदियां संविधान नूं खत्म करके, और चाहुंदे नहीं हैगे कि एससीआं दे बच्चे जिहड़े आ ओह अगे वधण, क्योंकि बाबा साहब अंबेडकर की बदौलत संविधानिक राइट लैके साडे बच्चे जिहड़े आ ओह डीसी लग गए, एम एल ए बन गए, एस डी एम बन गए, बैंक मैनेजर बन गए है, हरेक अदारे दे विच जिहड़ियां साडियां कुड़ियां आ मुंडे आ उन्हां अगे आ गए। ये लोग तो सानू जिहड़े साडे देखो अज भी तुसीं देख लो प्रिंसीपल जिहड़ी कपड़े पाए साडे बर्दाश्त नहीं करदे, वह लोग सानू नाल बैठा कित्थे बर्दाश्त करनगे। और ये जाति सिस्टम जिहड़ा आ ये बहुत हद तक बढ़ चुका, और जो स्टेट दीआं सरकारां चाहे कांग्रेस होवे चाहे सेंटर की सरकार भाजपा होवे चाहे साडियां बच्चियां दे देश दे विच रेप हुंदे होण कितें भी सानू इंसाफ की उम्मीद नहीं रही। जे आने वाले टाइम दे विच जे ये सिस्टम नहीं सुधरदा, ठीक है ना, ईवीएम दे राही जिहड़ियां ये सरकारां है वो साडे उत्ते इन्हां ने राजभाग कायम कर लिया हैगा आ, जे आने वाले टाइम दे विच ईवीएम नहीं बंद हुई तो फिर सानू जिहड़ा आ सड़कां दे उत्ते आ के, क्योंकि असी इन्ने कु दुखी हो चुके असी अपने बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए, असी जिहड़ा जे सानू किसे कोई भी कुरबानी देनी पई असी उहदे लई पिछे नहीं हटांगे, और असी पूरे वड्डे लैवल ते मैसेज लावांगे, पूरे पंजाब दे विच असी गली गली घर घर घुमांगे लोगों नूं जागरूक करके पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप दे लई एक बहुत वड्डा अंदोलन खड़ा करांगे। तुहानू की लगता है कि गलती मैनेजमेंट की है, ये स्टूडेंट का कोई कसूर नहीं, क्योंकि एक एक जने के नाँ के उत्ते 10-10 जने नूं एडमिशन दित्तियां, जो पैसा सरकार वल्लों आंदा ये तो मैनेजमेंट मिसयूज करती पी है, सरकार दे नाल भी धोखा करती पी है, सरकार नूं चाहिए मैनेजमेंट के उत्ते एफ आई आर दर्ज करानी, जो बंदे इहोजा कारोबार करते हैं उन्होंने उत्ते परचे दर्ज कराने, उहदे लई मैनेजमेंट नूं तां सैड करके स्टूडेंट ही सब तो ज़्यादा धरना ला रहे हैं। रवि भाजी गल दरअसल दे विच मुद्दे की जड़ी ये आ, असल दे विच जदों तुसीं तुहानूं तां कहा भी जिहड़ा आ तुसीं जिहड़ा आ अपने
एज अ फोटो लैके या क्लिप लैके चल जाओ। जो मीटिंग मैं तुम्हें दसदा अंदर शुरू हुई तो जस्सी प्रधान जी ने मैं सारे ने खोसला साहब उन्होंने असी गल ही की भी एक एस आई टी बनाई जाए कि इन्हें सरकार का जो रेवन्यू वो भी लॉस हो रहा है, बच्चों का नुकसान भी हो रहा जो कॉलेजों ने मैनेजमेंटा ने घपले किए आ उन्होंने पर्दाफाश हो। पर उ गल पता की हुई जो असी गल् कही तो उन्होंने प्रशासन वाले चुभिया बहुत तो असी जाके उन्होंने गल की असी यही गल जो की तो उ मैडम एच एम बी कॉलेज प्रिंसीपल ने एस के धमान दुआबा कॉलेज के प्रिंसीपल ने साडे समाज के आगुओं साडे बच्चों बदतमीज कहने की कोशिश की कि साडे नाल बच्चे बदतमीजी करते हैं और तुसी बच्चों कहने तुसी बच्चों कहने भी तुहाडे तो ये पैंटा पाउण दे पैसे किदा आ तुहाडे तो फोन लैण दे पैसे किदा आ और तुहानू की पता असी किदा पैंटा पाउंदे जां फोन लैंदे तुसी कौन हुंदे कमेंट करन वाले। इस शब्दां दा रोस वजों सारे समाज ने मीटिंग का बायकाट किया और असी तद तक किसी भी हुण मीटिंग हाल दे नहीं जावांगे। पोस्ट मैट्रिक का फैसला हुण सड़क के उत्ते करांगे। रवि भाजी ये मैं तुहाडे नाल सांझ टीवी माध्यम तो सारे साथियों कह देना चाहना है। जस्सी भाई एक गल भी हैगी है कि क्योंकि स्टूडेंट्स काफ़ी टाइम तो धरना प्रदर्शन करते हैं जिमें एडमिशन का टाइम आ जाता या तो रोल नंबर का टाइम आ जाता पेपर के टाइम प्रदर्शन करते हैं मिठी गोली दे दी जाती है स्टूडेंट्स नू। मैनेजमेंट का कहना है कि जिमें इन्होंने आरोप लाए हैं कि कपड़े किमें पा लेंगे। दूसरी गल इन वालों भी दसया गया है कि मैनेजमेंट वालों ही जो गलतियां हुई ने कि एक स्टू ऐसी स्टूडेंट के नाम के उत्ते मैनेजमेंट 10-10 बच्चों एडमिशन दे दिंदी है जो पैसा हैगा सरकार दे नाल धोखा करके मैनेजमेंट वाले स्कॉलरशिप के नाते लेंदे ने ते धरने प्रदर्शन ते सिर्फ स्टूडेंट्स ही बैठते हैं। सरकार नूं नहीं चाहिए मैनेजमेंट के उत्ते कार्रवाई करनी चाहिए है मैनेजमेंट का लाइसेंस रद्द करना चाहिए है जिहड़े टीचर या मैनेजमेंट के जिन्ने भी लोग हैगे आ सरकार दे नाल स्कॉलरशिप के पैसे नूं लैके घपला करते हैं उन्होंने उत्ते कार्रवाई करनी चाहिए है क्योंकि सियासी लीडरां दे ही स्कूल कॉलेजेस ने जिहदा करके सरकार का पैसा सरकारी अफसर ही वरती जा रहे हैं। देखो ये जी अज जी मीटिंग हुई आ उस सारे जोड़े पुलिस अधिकारी सिविल के अधिकारी सारे डीसी साहब एडी साहब सारे पहुँचे से हर एक वर्ग का स्टूडेंट जोड़ा उत्थे पहुँचा और सारे कॉलेजों के जोड़े प्रिंसीपल आ। पर अफसोस की गल है भी जी पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप आ सेंटर ने जी सरकार जी ने पॉलिसी लाई सी पर जोड़े जिले के डिस्ट्रिक्ट वाइज जो वैलफेयर अफसर होंगे जो वैलफेयर अफसर जोड़े लाए जाते हैं उन्होंने कुछ जो अधिकार नहीं होंगे जो कोई स्टूडेंट गल करता वो कहें जी असं उपर चिट्ठी लिखा अज भी जोड़ा आ वैलफेयर जलंधर के आना मैं लगता नहीं मिट्टी के माधो बेचारे पास का काम नहीं है। अज मीटिंग के जोड़ा एजेंडा ताई जो अच्छ फेल किया गया क्योंकि जोड़े स्टूडेंट कॉलेज आ प्रिंसीपल आ ये प्यार एडमिशन तो लै देंगे क्यों मजबूरी यानी जी एडमिशन लैन की जी है मजबूरी मजबूरी तो आ भी जो पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप आ इन्ने परसेंट जी अपने रिजर्वेशन आ एस सी स्टूडेंट को एडमिशन देनी पैनी है इस करके प्यार उन्ना जो कोटा भर लेंगे जोड़े अपने बंदे होंगे उन्होंने भी तरीके कैटेगरी के लिया के जो एडमिशन देते हैं। पर बाद जो रोल नंबर की बारी आती है तो समेस्टर की बारी आती है तो फिर जे इन्हों को पैसे की मांग करते हैं जबरदस्ती एफीडेविट लिखाते हैं भी जो रोल नंबर तुम उदो दिते जाऊंगे जिन्हें चक्कर जो पैसे पेंडिंग नहीं दिते जाऊंगे सानू सारा क्लीयर करना पैना फिर ये ब्लैंक चेक लेंदे आ इन्ना प्रैशर बना के असी बच्चों के उपर दबाव दबाव बना के तां जाके एडमिशन देंदे आ। जे कोई बच्चा जां लड़की साडी किसे कॉलेज पढ़दी आ उन्हूं बेइज्जत करदे आ भी जीन दी पैंट क्यों पाई कपड़े क्यों वधिया पाउंदे मोबाइल क्यों वधिया रखदे आ ये जिहड़ा उन्हां दे अपने निजी आ निजी जिहड़ा प्रिंसीपल भी होना चाहिए भी बच्चे गरीब आ असी उन्हां दे नाल प्यार दे नाल बतीता करिए पर उन्हूं जाति सू शब्द बोलदे आ उन्हां नूं मिसबिहेव करदे आ। अज स्टूडेंट जिहड़े सड़कां दे उपर आउण दा कारण भी इही आ जिहड़े कॉलेज आ उह धक्काशाही करदे आ सरकार जी इन्नी निकम्मी आ भी पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप अच्छा चंगी तरह लागू नहीं कर सकी। हुण सरकार ने बाबा साहब बी आर अंबेडकर जी के नाँ के उपर जी पोस्ट मैट्रिक स्कॉल जारी की आ वो भी अगले साल जी अमेंडमेंट करोंगे पर उसकी पॉलिसी जी हाल तक क्लीयर नहीं की इन्हें 2.5 लाख की लिमिट तो 4 लाख करता अज जी मीटिंग का एजेंडा ताई फेल करता जी प्रिंसीपल एच एम बी आ उन्हें गलत मिसबिहेव भी किया सारे बच्चों दसिया अज बच्चे साढ़े सड़कों से जिन्ने चक्कर बच्चों ने इंसाफ नहीं मिलता असी सारा समाज जथेबंदियां इन्हों के नाल हूँ व्डे पद्धर के उपर जी संघर्ष जी करांगे सारे मीटिंग करके। एक चीज़ यह भी हैगी स्टूडेंट्स डिग्रियां रखी गई जबरदस्ती उत्थे उन्होंने डिग्रियां नहीं दित्तियां जांदियां बच्चा एक काफ़ी पढ़ाई करके अपनी डिग्री कंप्लीट करता है तो जे कि नौकरी पर जाके अप्लाई करना हो डिग्री चाहिए होंगी डिग्री के बगैर तो नौकरी भी नहीं मिलती। बिल्कुल डिग्रियां मुताबिक ही जी स्टडी की डिग्रियां के कारण ही जिते प्रमोशन मिलनी होंगी नौकरियां मिलनिया होंगे डिग्रियां के नाल ही मिलनियाँ सो डिग्रियां जिहड़ियां कॉलेजों ने बंद कीतियां हुई कॉलेज ने होल्ड करके रखी कई कॉलेज जोड़े है एक वो माफिया गैंग वगू कॉलेज में चला रहे हैं जिहड़ी स्कॉलरशिप की स्कीम आ प्रोपर तौर पर कॉलेज वाले खा रहे हैं वो एस सी समाज के बच्चों जलील किया जा रहा है
और फीसा इन्हों का जो टाइप सरकार हों कई बार जल्दी आ जाए इन्होंने स्कॉलरशिप कई बार लेट होंगी जो लेट होंगे उदो बच्चों को मंग करते कि पहले फीसा जमा कराओ फिर थोड़िया डिग्रियां दी जाऊंगी फिर तुम्हें कॉलेज में बैठना दिता जाऊगा। सो बड़ी ही निंदन योग गल आ कि भारत का भविष्य अच्छ सड़कों के उत्ते उतरिया भारत का भविष्य जो बच्चे आ स्टूडेंट आ जोड़े पढ़ लिख के देश में तरक्की की राह से ले जाने वाले आ उन्होंने अच्छ सड़कों रुलना पै रहा उन्हों की पढ़ाई बांझी गई है। होर काम आप देखिए नशे की गल करिए नशा वध तो वध चल रहा है भारत के पूरे भारत के बॉर्डर के जरिए नशा आ रहा है नशे की पैदाश हो रही है जिमें कि राजस्थान के भी नशे की जी खेती की जाती है। सो इस चीज़ों को पहल दी जाती है और जी पहल जी चीज़ में पहल दी जानी चाहिए है पढ़ाई में जो एजुकेशन आ उसनों बांझे रखा गया उसनों स्कॉलरशिप के मुद्दे भी दबाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि स्कॉलरशिप के एसी समाज के बच्चे जोड़े आ ओबीसी समाज के बच्चे आ फ्री जी पढ़ाई कर सकते हैं जो सो इन्होंने बंद की है। तुहानू नहीं लगता सरकार नु कोई पक्का सीटा कढ़ने चाहिए कि पक्का हल कढ़ने चाहिए स्टूडेंट्स ना पेपर के टाइम उन्होंने कोई प्रॉब्लम आए तो ना ही एडमिशन के टाइम प्रॉब्लम आए सरकार नु चाहिए ये चीज़ करना मैनेजमेंट नु बुला के अपने को बिठा के कोई हल कढ़न के ना ही स्टूडेंट्स धरनिया ते जान पेपर भी बड़े आराम नाल पेपर देन उहदे बाद रोल नंबर भी उन्होंने मिले तो डिग्रियां भी उन्होंने उन्होंने दित्तियां जान। बिल्कुल असी तो आप चाहते कि शांति पूर्वक ढंग के नाल जिहड़े स्टूडेंट आ अपनी पढ़ाई नूं कंप्लीट करन पर स्कूल दे जिहड़े कॉलेजां दे जिहड़े हैगे आ विद्यार्थी उन्होंने जो प्रिंसीपल वालों उन्होंने जलील किया जाता है जो वधिया कपड़े पा के या वधिया मोबाइल लैके जाते अजक आप देखिया कि गरीब तो गरीब तबके के लोगों के कोल मोबाइल जी एक जरूरत बन चुकी है और मोबाइलों तो भी कमेंट किए जाते प्रिंसीपल वालों प्रोफेसर वालों। सो ये डिग्रियां होल्ड की और जी स्कॉलरशिप की जो उन्होंने फीस आ वो भी उन्होंने माफ़ की जानी है चाहिए है प्रोपर तौर पर और जे स्कूल कॉलेजों कोई प्रॉब्लम पैंती है वो सरकार ना वो भी गल कर सकते जिस तरह असी अच्छ सड़क करते पे हैं। सो स्टूडेंट के नाल असी पूरे जथेबंदियों वालों पूरे एसी समाज वालों असी दिन रात खड़े हैं जे कोई ना सुनवाई ना कोई सिक्का कढ़िया गया तो जिहड़ा ये हो सकता जिहड़ा इहदा तिखा प्रश्न पूरे भारत के देखने को मिलेगा। भाजी मैं चाहुंदा जिद्दां तुसीं कहा कि इहदा पक्का हल की है सरकार स्कूलों का राष्ट्रीकरण कर दे प्राइवेट स्कूल सारे खरीद लेवे कि सरकार एजुकेशन भी नहीं दे सकती असी कहते हैं कि जाति सिस्टम ही खत्म हो जाना एसी बिच कोई स्कॉलरशिप का मुद्दा ही नहीं रहना चाहे बच्चा जनरल का चाहे बच्चा एससी का आ सारे लिए फ्री हो जाए रिक्शे वाले का बच्चा डीसी वाले का बच्चा एक टेबल पर बहन ला दें स्कूल दे विच यूनिफॉर्म लगती है ना यूनिफॉर्म इसे करके होंगी है कि यार उत्थे कोई जाति सिस्टम नहीं कोई किसी ना भेदभाव नहीं है जे राष्ट्रीकरण हो जाता स्कूलों का सारे प्राइवेट स्कूल खरीदे सरकार जां जिहड़ी सरकारी स्कूल आ उन्हां दा लैवल जिहड़ा आ प्राइवेट स्कूलों नालों उपर चक लवे और बच्चों कोई दिक्कत ही नहीं आऊ यार ये किहड़ियां सरकारां जिहड़ियां अपने बच्चों एजुकेशन ही नहीं दे सकदियां पेट्रोल 100 रुपये कर दे होर महंगा कर दे 20 रुपये असीं भरन नूं तैयार हाँ होर चीज़ों के टैक्स बढ़ा दे बिजली होर बढ़ा दे असीं देण नूं तैयार हाँ पर एजुकेशन फ्री करे असी सरकार ना सहमति हैं हुण भी सहमति देवांगे सारे लोग सहमति देणगे। तुहानू लगदा सरकार इदा करेगी क्योंकि इन्हां दे खुद दे मंत्रियां दे भाईवाली हुंदी आ भाईवाली इन्हां दे अपने स्कूल आ मैं कल भी दस्सिया सी कि इह स्कूलां दा जिहड़ा आ उह कारपोरेट घराणे कोल एजुकेशन चल गई हैगी इन्हां दे खुद दे मंत्री जिहड़े आ उन्हां दे कॉलेज आ उन्हां दे यूनीवर्सिटियां आ उन्हां दे विच उन्हां दीआं भागीदारियां हिस्सेदारियां होस्पिटलां दे विच आ तदी लोकां दा शोषण हुंदा आ इह सरकारां ही करवाउंदियां होर कौण करवा रिहा स्कूलां वाले कॉलेजां वाले तां आ के तुहाडे सामणे मैनेजमेंटां ने भी दस्सिया वी साडे कोल तां तनखाहां देण नूं पैसे है नहीं गे तनखा देने साडे को टीचरों पैसे है नहीं गे जो करवा रही है सरकार ही करवा रही है जां तां सरकार अनाउंसमेंट ना करिया करे सरकार वोटां लैण दे लई अपने जिहड़े मैनीफेस्टो विच जारी कर देंदे कि असीं पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप लागू करांगे हुण भी कैप्टन साहब ने कहता कि बाबा साहब अंबेडकर के नाते जिहड़ी आ असीं स्कीम जारी करांगे पर करना कुछ नहीं ये सिर्फ फोके दावे गल्लां करन वाले लोगों नूं मगर ला लैंदे आ ठीक है ना लोग पहला भी पढ़ते सके हुण भी पढ़ते इन्हों सरकार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप नालों की गल सरकारी कॉलेज है नहीं गे उन्हों का लैवल उपर चके सरकारी स्कूल है नहीं गे कैप्टन जाके दिल्ली का बोलन दिया भी मैं 5500 स्कूल स्मार्ट स्कूल बना लै उन्होंने यही दिता भी इतने पंजाब के स्टूडेंट जोड़े सड़कों पर रोलन दे रोज़ डीसी दफ्तर धरने लाते हैं और तेरे अफसर का बिहेव की है उन्होंने गल कर उन्होंने मिलन दज भी स्टूडेंट के हाल की हो गए पंजाब के इस करके इन्हों जी जे पेरेंट्स आ स्टूडेंट के उन्होंने इन्हों बहुत ध्यान के नाल लैना पैना इन्हों चाल समझनिया पैनिया अपने बच्चों बाबा साहब अंबेडकर ने ढे बच्चों इस करके राइट सारे लैके दते आ कि तुम खुद राजनीति में आओ क्योंकि साहब कांछी राम कहें जो चंगे लोग राजनीति में हिस्सा नहीं लेंदे तो माड़े लोगों को अगे आ जो मौका मिल जाता इस करके जे क्रिमिनल आ समगनल आ जे कब्जाधारी आ वो जे सत्ता के काबज हो के बह जाते फिर वो साढ़े हक खाते तो अपने घर भरते जय भीम जय भारत।
जी बिल्कुल, जिवें असीं स्टूडेंट्स ने भी गलबात की, उन्होंने आगुआ ने भी गलबात की, अज डीसी ऑफिस के स्कूल कॉलेज मैनेजमेंट वालों तो होर भी प्रशासन वालों भी बैठ के यह मुद्दा सोल्व करने की कोशिश की गई, पर कॉलेज मैनेजमेंट वालों कोई मिसबिहेव किया गया जिदा करके स्टूडेंट्स वालों भी बायकाट करके उन्होंने आगुआ वालों भी बायकाट करके बाहर आ गए हैं। तो उन्होंने कहना है कि जब तक ये पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप मुद्दा पक्की पक्का हल नहीं निकलता तद तक ये प्रदर्शन होर भी अज ये आपस के गलबात करके प्रदर्शन जो कि वड्डे तौर के उत्ते प्रदर्शन करेंगे। जलंधर तो कैमरामैन सायन दे नाल रवि गिल दी रिपोर्ट। जेकर तुसी मर्दाना कमजोरी तो हो परेशान, जिमें नसा की कमजोरी, सैक्स इच्छा की कमी, बचपन च कीतियां गलतियां, तांत, शिकर पतन, घट शकराणु जां पेशाब नाल विरज आउणा, तां हुण घबराउण दी नहीं लोड़। ਤੁਹਾਡੀ ਹਰ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਨਗੇ ਡਾਕਟਰ ਲਲਿਤ ਵਰਮਾ। ਹੁਣ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਗੁਪਤ ਰੋਗਾਂ ਨੂੰ ਛੁਪਾਉਂਦੇ ਰਹੋਗੇ? ਉਮਰ ਹੋਵੇ 25 ਜਾਂ 80 ਸਾਲ, ਡਰ ਡਰ ਨਾ ਪਟਕੋ, ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਸਫਲ ਇਲਾਜ। ਅਨੇਕਾਂ ਡਾਕਟਰ ਹਕੀਮਾਂ ਤੋਂ ਪੁੜੀਆਂ ਖਾ ਕੇ ਤੰਗ ਆ ਚੁੱਕੇ ਮਰੀਜ਼ ਅੱਜ ਹੀ ਆਓ। ਤਾਕਤ, ਜੋਸ਼ ਅਤੇ ਜਵਾਨੀ ਲਈ ਆਖਰੀ ਉਮੀਦ, ਵਰਮਾ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਦਵਾਖਾਨਾ, ਨਾਈਆਂ ਵਾਲਾ ਚੌਂਕ, ਫਗਵਾੜਾ। ਹੁਣੇ ਫੋਨ ਕਰੋ 98144-6471, 98150-6471।